नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम मरीचियादी बटी के बारे में चर्चा करेंगे। खांसी के लिए मरीचियादी बटी बहुत प्रसिद्ध दवा है। इससे सब तरह की खांसी दूर हो जाती है। यह स्वर भंग, गले की खराबी, सर्दी, जुकाम, खांसी आदि में फायदा पहुंचाती है। कफ वृद्धि के कारण कभी कभी गले में दर्द होने लगता है अथवा गल सुंडिका बढ़ जाती है, जिसे अंग्रेजी में टॉन्सिल कहते हैं। इसके बढ़ जाने से खाना पीना कठिन हो जाता है। गले में इतना दर्द बढ़ जाता है कि पानी तक नहीं पिया जाता। साथ ही गले के भीतर सूजन हो जाती है तथा श्वास नली कफ से भरी हुई रहती है। कभी कभी बुखार भी हो जाता है। ऐसी दशा में इस मरीचियादी बटी को गर्म जल के साथ देना अत्यंत लाभदायक है। मरीचियादी बटी काली मिर्ची, पीपल, यवक्षार, अनार का छिलका, गुड़ आदि के मिश्रण से यह गोलियां बनाई जाती हैं। मरीचियादी बटी की एक एक गोली दिन रात में 5-6 गोली मुंह में रखकर चूसने से अत्यंत लाभ होता है। मरीचियादी बटी आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।